दोस्तों यहाँ पर ये फौजी एक पर्चा फेंकता है, वो लड़की काम कर रही होती है, तभी वो लड़की पर्चा खोलती है और पर्चा पढ़ने लग जाती है। पर्चा पढ़ के बहुत ज्यादा भावुक हो जाती है और रोने लग जाती है। ये सब फौजी देख रहा होता है। लड़की आगे पर्चा पढ़ने लग जाती है और पर्चा वहीं रख देती है, तभी वो अपना काम करने लग जाती है, मगर वो फोन लगाती है। ये फौजी एक पर्चा और फेंक देता है। उनपे बहुत ज्यादा बिजी हो जाती है, वो पर्चे पे ध्यान नहीं देती है, मगर पर्चा फिर भी पढ़ रही होती है। निकाल लेता है जेब में से और पर्चा निकालने के बाद ऊपर से पर्चा फेंक देता है। ये लड़की पर्चा देख लेती है, फिर जो लास्ट में लड़की के साथ हुआ उसे देखने से पहले हे प्रभु, मेरी वीडियो को जो लाइक और सब्सक्राइब करे उसके माता पिता की उम्र बढ़ा देना। फोन पे बात करते करते पर्चा पढ़ रही होती है और उधर देखने लगती है। वो देखती है ये कौन, तभी वो देखती है ये तो फौजी इसका पति होता है।